दोस्तों, फ्लम प्रॉब्लम, कफ प्रॉब्लम, ये ठीक करने के लिए और कफ खांसी कम करने के लिए, साथ में कॉन्स्टिपेशन को भी ठीक करने के लिए एक ही घरेलू उपाय से ठीक कर सकते हैं तीनों का। मैं हूं डॉक्टर मधु बाबू, संजीवनी प्राकृतिक आश्रम हैदराबाद से। दोस्तों, इसको हमको चाहिए इमली पेड़ का पत्ता है ना, वो पत्ता लेके रसम निकालिए। 30 ml का रस में हाफ चम्मच का सुनामुखी पाउडर मिला के एक डोज के तरफ मॉर्निंग एंड इवनिंग 2 बार खाना चाहिए। ऐसा करे तो ये तीनों प्रॉब्लम एक साथ में कम हो जाएगा। मेडिसिन या ऑपरेशन के बिना आपका हेल्थ प्रॉब्लम ठीक करना चाहिए तो हमारा आश्रम को विजिट कीजिए, नीचे स्क्रॉलिंग वाला नंबर को फोन कीजिए।